जय हिंद दोस्तों। क्या आप जानते हैं उड़ते हुए एरोप्लेन में किसी महिला को बच्चा पैदा हो जाता है तो उसे किस देश की नागरिकता दी जाती है। एक प्लेन में बच्चा पैदा होने की घटना एक बार नहीं कई बार देखने को मिली है। तो आइए जानते हैं। दोस्तों, हवा में पैदा होने वाले बच्चे की अलग अलग देश में अलग अलग नियम का पालन करते हैं। अमेरिका जैसे देश का मानना है इसके देश में पैदा हुए सभी व्यक्ति अमेरिकी नागरिक हैं। इसीलिए हवाई जहाज में किसी महिला को बच्चा पैदा हो जाता है तो एरोप्लेन जिस देश के ऊपर उड़ रहा होगा वहीं की नागरिकता दी जाएगी। लेकिन ब्रिटेन जैसे देश इस नियम को नहीं मानते। इसके अनुसार प्लेन में पैदा हुए बच्चों को वहीं की नागरिकता मिलेगी जिस देश की नागरिकता उसके माता पिता के पास है। अगर जन्म के समय प्लेन समुद्र के ऊपर रहा तो जिस देश की एयरलाइंस होती है बच्चे को वहीं की नागरिकता मिलती है।